अस्सलाम बिसमरिमैक्म आज इस YouTube चैनल पर इन घड़ियों की मुनासबत से हम जरबत के बाद मौला अली रजिया ने हसनैन करीमैन को क्या वसीयत फरमाई ये आपको बताएंगे मौला अली रजी ताला अन्होंने फरमाया मैं तुम दोनों को खुदा से डरते रहने की वसीयत करता हूँ और दुनिया की तरफ माइल ना होना खाह वह तुम्हारी तरफ माइल हो और दुनिया की जो चीज़ तुमसे रोक ली जाए उस पर अफसोस ना करना और जो भी कहना हक के लिए कहना और जो भी करना सवाब के लिए करना और जालिम के दुश्मन और मजलूम के मददगार रहना मैं तुम दोनों को अपनी दूसरी औलादों को अपने कुंबे के अफ़राद को और जिन लोगों तक मेरा ये नविश्ता पहुँचे उन सबको वसीयत करता हूं कि अल्लाह से डरते रहना और अपने उम्र को मुनज़म रखना बाहमी ताल्लुक को सुलझाए रखना क्योंकि मैंने तुम्हारे नाना वाली वाली वसल्लम को फरमाते सुना है कि आपस की कशीदगी को मिटाना आम नमाज रोजे से अफजल है देखो यतीमों के बारे में अल्लाह से डरते रहना उन पर फाके की नौबत ना आए और तुम्हारे होते हुए वो बर्बाद ना हो देखो अपने हमसायों के बारे में खुदा से डरते रहना क्योंकि उनके बारे में तुम्हारे नबी करीम अलैहि वसल्लम ने बराबर हिदायत की है आप ही ही वसल्लम उनके बारे में इस कदर ताक़द फरमाते थे कि हमें यह गुमान होने लगा था कि आप उन्हें भी वरसा दिलाएंगे और कुरान के बारे में अल्लाह से डरते रहना कहीं ऐसा ना हो के दूसरे उस पर अमल करने में तुम पर सबकत ले जाए नमाज के बारे में अल्लाह से डरना क्योंकि वो तुम्हारे दीन का सुतून है अपने रब के घर के बारे में खुदा से डरते रहना जीते जी उसे खाली ना छोड़ना क्योंकि अगर खाली छोड़ दिया गया तो फिर अजाब से मोहलत ना पाओगे अपने अंबाल, जान और जुबान से राह खुदा में जिहाद के सिलसिले में खुदा से डरते रहना तुम पर लाजिम है कि एक दूसरे से मेल मिलाप रखना और एक दूसरे की एयानत करना खबरदार एक दूसरे से कता ताल्लुक से परहेज़ करना देखो अम्र बिलमूफ और नहीं अनिल मुनकर को तर्क न करना वरना बद किरदार तुम पर मुसलत हो जाएंगे और फिर अगर तुम दुआ मांगोगे तो वो कबूल ना होगी ए अब्दुल मुत्तलिब के बेटो ऐसा ना हो कि तुम अमीरुल मोमिनीन कत्ल हो गए अमीरुल मोमिनीन कत्ल हो गए के नारे लगाते हुए मुसलमानों के खून से होली खेलने लगो देखो मेरे बदले में सिर्फ मेरा कातिल ही कत्ल किया जाए देखो अगर मैं इस ज़रब से मारा जाऊं तो तुम इस एक ज़रब के बदले में उसे एक ही जर्ब लगाना और उस शख़्स के हाथ पैर ना काटना क्योंकि मैंने रसुल्ला वसल्लम को फरमाते सुना है कि ख़बरदार किसी के हाथ पैर ना काटना खा वो काटने वाला कुत्ता ही क्यों ना हो